मैं तो हमेशा कहता हूँ अगर आप पढ़ाई में कमजोर हो, कोई टेक्निक कोई स्ट्रेटजी की जरूरत नहीं है, दबा के प्रैक्टिस करो। आजकल की जो जनरेशन है वो प्रैक्टिस का और लिखने के महत्व को भूल गई है। जिस भी काम में आप कमजोर हो उस सब्जेक्ट में इतनी प्रैक्टिस कर डालो, उसका इतना पढ़ डालो, इतना पढ़ डालो, आतंक मचा डालो। मैं तो हमेशा कहता हूँ अगर आप पढ़ाई में कमजोर हो, कोई टेक्निक कोई स्ट्रेटजी की जरूरत नहीं है, दबा के प्रैक्टिस करो। आजकल की जो जनरेशन है वो प्रैक्टिस का और लिखने के महत्व को भूल गई है। जिस भी काम में आप कमजोर हो उस सब्जेक्ट में इतनी प्रैक्टिस कर डालो, उसका इतना पढ़ डालो, इतना पढ़ डालो, आतंक मचा डालो।